क्लास 1 के बच्चों, आप लोगों को लेटर्स वर्ड पढ़ाए गए हैं। आप लोग करना क्या है, बोर्ड के पास जाना है, वहाँ पर ए से लेकर जी तक लेटर के वर्ड लिखना है, वो भी फोनेटिक साउंड के साथ। ठीक है, चलिए फर्स्ट बच्चा कौन चलेगा लिखने के लिए? साउंड बताते चलना, ठीक है, और वर्ड को पढ़ते हुए चलना कि कौन से वर्ड हम लोग पढ़ रहे हैं और लिख रहे हैं। क्या लिख रही है बेटा? ए लिखिए, वर्ड लिखिए, इसी की आवाज़ आनी चाहिए, ए की ही। ठीक है, ऐसे ही वर्ड लिखना है आपको कि ए की आवाज़ सुनाई दे। बहुत छोटा छोटा लिखी है, दिख नहीं रहा है। ये दूसरा लेटर क्या है? आप एक्स, AXE। एक्स मीन्स क्या होता है? कुल्हाड़ी। अब लिखिए एल्बम, ALBUM। एल्बम, एल्बम मीन्स क्या होता है? एल्बम, जो हम लोग फोटो देखते हैं ना। चलिए बैठिए, नेक्स्ट बच्चा चलेगा। चलिए, क्या लिख रही हो पारवी? बी बा। ये क्या है? बॉल, बॉल मीन्स गेंद। चलिए अगला। ये क्या है बेटा? बैट, बैट मीन्स बल्ला। चलिए और आता है, लिखिए। रिवीजन कर रहे हैं आप लोगों का हम। वाई, बॉय, बॉय मीन्स लड़का। चलिए, क्या लिखे शिवांशु? सी का से कैट, तो लिखिए कैट। ये कैसे लिख रहे हैं आप? आपका ये हमको नहीं समझ में आ रहा है, फिर से लिखिए। चलिए कैट। और काऊ, कार, लिखिए कप। इसलिए बोलते हैं ना, पढ़िए पढ़िए, याद करिए। पी लिख दीजिए, कैप मीन्स टोपी हो जाएगा। और CAR, कार। ये क्या लिखते हैं बेटा? अच्छे से लिखा करो। ऋषभ क्या लिखेंगे बताओ? डी। डी का साउंड क्या होता है? ड। पढ़ के बताओ क्या क्या लिखे आप? डक। चलिए, क्या क्या लिखे बेटा बताओ? पहले क्या लिखा आपने? लेटर क्या है? ई लेटर है, उसका साउंड क्या है? ए। आप बताइए क्या क्या लिखा आपने? ईगल, एलिफेंट, एग। चलिए नेक्स्ट बेटा। एफ, फा, है ना? एफ का साउंड क्या है? फा। अब लिखिए वर्ड आप। फिश,
क्या लिखा बेटा ये स्पेलिंग बीच समझ नहीं आ रही, क्या लिखी है आपने यहाँ पर? ए लिखा है आपने, ना तो समझ में नहीं आ रहा था वो। अच्छे से लिखा करिए। ये क्या लिखा आपने? फायर। चलिए फायर का साउंड क्या होता है? ग। तो गा से वर्ड बनाइए आप। जी ग क्या होगा? गोट। ए टी गोट। और क्या बनेगा बेटा? गुड भी बनेगा। और गर्ल। स्पेलिंग क्या है गर्ल की? जी। हाँ जी। हाँ आई। आर एल गर्ल।